नमस्कार आदाब दोस्तों, मैं जौहर आपका दोस्त आपके मनपसंद चैनल आयुर्वेद जड़ी बूटी ज्ञान में आपके लिए लेकर आता हूं झारखंड के सुदूर इलाकों से जड़ी बूटियों का खजाना। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक बहुत ही प्रसिद्ध और चर्चित औषधि केला को लेकर आया हूं। दोस्तों, इसे संस्कृत में कदली मोचा रंभा, हिंदी में केला कदली केरा कहते हैं। अंग्रेजी में इसे बनाना ट्री तथा फारसी में तुहल तुला के नाम से जानते हैं। इसका वनस्पतिक नाम मूसा पैराडिसिए का है। दोस्तों, यह प्राचीन काल से ही भारतीय चिकित्सा में प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, आज मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि यदि मेरा यह वीडियो बनाना आयुर्वेद के जुड़े जानकारियों को आपके समक्ष लेकर आना पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं मेरे वीडियोस को शेयर करें, जिससे बहुत सारे लोगों तक जानकारी पहुँचे। आइए जानते हैं इसके कुछ घरेलू प्रयोग, जिसका प्रयोग कर आप अपने बहुत सारे रोगों को दूर कर सकते हैं। यदि नेत्र रोग में यदि केले के पत्ते को आँखों के ऊपर बांधते हैं तो आँखों का दाह, आँखों का जलना, आँखों में जलन मिट जाती है। दोस्तों, इसी प्रकार यदि आपको नक्सीर फूटता हो, नाक से खून आता हो, नथनों से खून गिरता हो, तो केले के पत्ते का रस निकालकर 1 से 2 बूंद अपने नाक में डालें। इससे नक्सीर बंद हो जाएगा और इसका बहुत ही लाभ होगा। यह जो सूखा पत्ता आप देख रहे हैं, इस पत्ते को आप लेकर इसे जला दें। जलाकर राख जब हो जाएगी, काली राख, तो इसे आप गुड़ में मिलाकर यदि आप प्रयोग करते हैं, गोलियां बना लें, लगभग चने के बराबर या मटर के बराबर बना लें और इसका प्रयोग करेंगे तो आपके खांसी में बहुत ही लाभ करेगा, आपको खांसी ठीक कर देगा। इस विषय में मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा कि किस प्रकार इसे जलाकर आप खांसी की गोली बना सकते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार यह केला बहुत ही लाभकारी एवं गुणकारी पौधा है। यदि आपको मूत्रकृच हो जाता है, पेशाब रुक रुक कर आता है, पेशाब में जलन हो जाता है, तो आप छोटी इलायची के साथ आप इस केले के पत्तों का रस निकालकर यदि आप प्रयोग करेंगे, पिएंगे, तो आपके मूत्रकृच में भी लाभ होगा। दोस्तों, यदि आपके पेट में कीड़े हो गए हो, आंत कृमि हो गई हो, तो केले की जड़ का काढ़ा बनाकर 10 से 15 लीटर की मात्रा में यदि पीते हैं तो आंतों के कीड़े निकल जाते हैं, मर जाते हैं। इसी प्रकार बहुत सारी औषधियों की जानकारी के साथ अपने चैनल के माध्यम से आपके समक्ष आता रहूँगा। केले, पके हुए केले, कच्चे केले का प्रयोग भी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा और किस प्रकार से सूखे पत्तों को जलाकर खांसी की गोली बनाई जाती है, उस पर भी मैं वीडियो जल्द ही लेकर आऊँगा। यदि यह मेरा प्रयास आपको अच्छा लगता हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।